आ जाओ मेहंदी 200 रुपए 300 रुपए 400 रुपए पैसे कम है तो उसका इलाज 50 रुपए में छापे वाली मेहंदी भैया मेरे हाथों पे मेहंदी लगाना पहला करवा चौथ है मेरा मेरे भी। और दीदियों करवा चौथ की तैयारियां कर रहे हो? करो ये दोनों भी करवा चौथ की तैयारियां कर रही हैं, पर इन दोनों की करवा चौथ में जमीन आसमान का फर्क है। आगे देखो होता है क्या। कितने वाली मैम? 50 वाली 200 वाली 300 वाली कितने वाली? अरे पूरी महंगी वाली लगाना क्योंकि करवा चौथ है पहला, नेहा कक्कर जैसी लगाना। मैम नेहा कक्कर तो 50 रुपए छापा लगा गई थी। चलो कोई नहीं बैठो मैं लगाता हूँ, बढ़िया लगा दूंगा 500 रुपए हाथ। ठीक है आपको मेहंदी लगवानी है? हाँ। चलो बढ़िया दोनों की इकट्ठी लगा देता हूँ मैं, आई एम दी एक्स्ट्रा टैलेंटेड मैन। भैया वो नेहा कक्कर जैसी मेहंदी लगाना सुंदर सी, और यहाँ पर नेहा कक्कर जैसे रोहन प्रीत लिख देना, वो ना अपनी मेहंदी में ना अपना नाम ढूंढेगी। ये है स्वीटी जी, इनका शादी के बाद पहला करवा चौथ है, इसलिए अपने सारे शौक पूरे कर रही हैं। भाभी जी आपके हस्बैंड का नाम क्या है? ना सोचना भी मत, मेरे वाले को तो चश्मे डाल के नहीं दिखती मैं, मेहंदी में नाम कहाँ से ढूंढेगा बुढ़ा। ये है पिंकी जी, शादी को 9 साल हो गए हैं, करवा चौथ का शौक तो पता नहीं पर हर चौथे दिन अपने पति का बैंड बजाने का शौक जरूर है। अच्छा रुक, पूरी ना नेहा कक्कर जैसी मेहंदी लगाना, ये देख डिजाइन बढ़ाया नाम लिखने वाला। भैया यहाँ पे लिखना रोहन का नाम, यहाँ पे देखो ना रोहन, ठीक है? खा ले बाबू। ये दोनों तो एक दूसरे के चमचे हैं। और खाना? अरे मेरा सोने बाबू, और खाना? और ये दोनों एक करछी और एक पतीला, हमेशा बचते ही रहते हैं। ओहो 24 घंटे मेरा खून पीती है, दिमाग खाती है, इससे क्या तेरा पेट नहीं भरा? दिमाग होगा तो खाऊंगी ना, इधर दो खाना। अगर खाना ना खाऊं ना तो इस कमसीन कले को तुम लोग खा ही जाओ। एक तो यह सारा साल मेनू जीनी दिंदी, एक दिन व्रत रख के मेनू मरण भी दिंदी। माड़ा तेरे करी जानी है। हाय इतनी ज्यादा जल्दी उठ गई ना कि भूख भी नहीं लग रही है, सर्गी कैसे खाऊंगी मैं? जल्दी जल्दी ना खाना भर ले अंदर, अगर सुबह होगी ना तो कुछ खा भी नहीं पाएगी। पकड़ ये ले तेरे लिए। जब तक यहाँ तक ना भर जाए ना तब तक रुकी हो मत। अरे ये तो मैंने खाया ही नहीं। पंद्रह लीटर पानी, जब तक कल सुसु नहीं ना रुक जाता तब तक पानी पीऊंगी मैं।
कैसी लग रही हूँ मैं भाभी? ये इतनी सजी धजी ना मैं रोहन के लिए हूँ, उसको ना पर्पल कलर का सूट बड़ा ही सुंदर लगता है। बाय गॉड, पागल हो जाने उसने मुझे देख के। अच्छा ये बता, मैं कैसी लग रही हूँ? बहुत सुंदर। सारी मोहल्ले की आंटियों से ना मैं सुंदर लगनी चाहिए हूँ। मुझे नहीं पड़ोसन, नहीं पड़ोसन, वो ना अपने सूट का बड़ा शो ऑफ कर रही थी, सोचा मैं भी थोड़ी सी अपनी टौर दिखा दूं आज। बाकी गोगी के लिए तो सब एक ही बराबर है, उन्होंने तो बस एक ही कहना है, नाइस नाइस। बेबी मैं आपके लिए चूड़ियां लेकर आया हूँ, देखो कैसी लग रही हैं। ओह बेबी थैंक यू। अच्छा चलो लाओ मेरा गिफ्ट। क्या गिफ्ट? तुझे के पास ही दाल ना पूछे, गिफ्ट है तो जा जाके खाना डाल दे। मैंने ना अभी पानी पी लेना है और आपका ने संसार से ना पत्ता सफा चट हो जाएगा। शाम तक ना गिफ्ट ले आना, नहीं तो पानी अंदर और आप ऊपर। तू ना उधर जाके खाना डाल दे, ना कर मैं थप्पड़ मारना तेरे तरफ। एक तो कुछ विचार। बेबी आपके बगैर ना खाने का जमा मन नहीं कर रहा, क्या जे आपने करवा चौथ का व्रत रख लिया? क्या तू भी रखना मेरे लिए करवा चौथ का व्रत। ओ रोहन भाई तुम ही खा ले यार, क्यों मुझे इसके साथ फंसवा रहा है? चल अगर तुम कहते हो खा लेता हूँ भैया, खा ले। मैं तेरे कोली चाके मारनी कर दी, जा जाके पानी पूरी ले गया। स्वाद नहीं दिंदी है ये तो, ब्याह की बिना लहे। रोज चांदे नहीं छेदे निकल रहा, आज पता नहीं की हुए है। तेज गैस बनी जा रही है, सिर पर चढ़ गई मेरे, इतनी भूख लग रही है ना भाभी। चांद निकल गया। अरे पगली वो चांद नहीं है, वो दूर वाली रोड की ना लाइट है। मेरा तो बुरा हाल हो रहा है, मेरा भी। छी क्या करती रहती है तू? अब किसका फोन आ गया? इनका कैसे आ गया? हेलो मासी बैठी है जिन्हों देख रहे तुसी। तुझ पे ही तो मेरा हक है, इश्क मेरा तू बेशक है। तुझ पे ही तो मेरा हक है, साथ छोड़ूंगा ना। चल अभी ये बता तूने क्या खाना है? चाट टिक्की गोल गप्पे क्या खाना है? मुझे तो सब ला दो, सब खा लूंगी मैं। अब ऐसे कर, ये ले इसको बेच कर सब खा लियो। है क्या? ये देख। हाय माँ माता जी। अब इसको बेच कर सब कुछ खा लियो। अरे पकड़ो पकड़ो पकड़ो, जल्दी से पकड़ो। चलो फंस भी दो। बेबी हम ना 15 साल बाद बिल्कुल ऐसे ही रहेंगे,
टॉम एंड जेरी जैसे, लड़ना भी है और इकट्ठे भी रहना है। वो प्यार ही क्या जिसमें नाराजगी ना हो, वो साथ ही क्या जिसमें गुरूर ना हो, ये टॉम एंड जेरी जैसा प्यार रहे हमेशा सार।